हमारे सामने जो है ये एक ई रिक्शा का चार्जर सॉकेट है और ये जला हुआ है। तो चलिए एक बार अच्छा से देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि हमारा ये चार्जर सॉकेट का जो नेगेटिव और पॉजिटिव वायर है ये जला हुआ है। इस तरह से अगर ई रिक्शा का चार्जर सॉकेट का वायर जल जाता है तो ज़्यादातर लोग इसको तुरंत चेंज कर देते हैं। लेकिन आज के बाद अगर ऐसा होता है आपका ई रिक्शा में तो आपको ये चार्जर सॉकेट चेंज करने का ज़रूरत नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ गोपाल। आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम आप सभी को एक ही बात बोलेंगे कि आप अगर हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। बगल में जो घंटी है उसे प्रेस करके ओके करना ना भूले दोस्तों, क्योंकि इससे भी अच्छा अच्छा वीडियो हम आगे लाते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Bounce. तो आप देख सकते हो ये ई रिक्शा से निकाल चुका हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ ये वायर्स जलता क्यों है। तो सबसे पहले आप ध्यान दीजिए, ये हमारा नया चार्जर सॉकेट है। एक्चुअली आप अगर ये मार्केट से ख़रीदने के लिए जाते हो तो आपको इस टाइप का चार्जर सॉकेट मिलता है। और ये आप अगर आपका ई रिक्शा का बैटरी चार्ज करने के लिए कनेक्ट करते हो तो यहाँ पे वायर्स को जोड़ना पड़ता है, उसके बाद ही ये कनेक्ट होता है। और यहाँ पे भी सेम आप देख सकते हो कि यहाँ पे दूसरा वायर जोड़ा हुआ है और यहाँ पे लूज कनेक्शन के वजह से ये जल जाते हैं। और ये अगर जल जाते हैं तो ज़्यादातर लोग इसको तुरंत चेंज कर देते हैं। लेकिन आज के बाद आपको और चेंज करने का इसको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं अभी आपको कुछ शॉर्टकट तरीका बताऊंगा। इस तरीका आप अगर फॉलो करते हो तो ये चार्जर सॉकेट आपको चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हो हम दो वायर्स को रखे हैं, यहाँ पे पॉजिटिव एंड नेगेटिव वायर। हम यहाँ पे है हमारा सोल्डिंग आयरन, इसको हम पहले ही हीट पे बिठाए हैं ताकि ये जो वीडियो है ज़्यादा लंबा ना हो। तो आप देख सकते हो अभी हमें ये वायर्स को यहाँ से निकालना है। तो चलिए इसको निकाल देते हैं। तो आपने देखा ये पॉजिटिव वायर कितना आसानी से निकाल चुका है और अभी हमें इसी तरह से ये नेगेटिव वायर को भी निकाल देना है। इस तरह से जैसे ही आप निकाल दोगे और उसके बाद आप ये जो हमारा नया वाला वायर्स हमने रखे हैं इसको कनेक्ट कर लेना है। इस तरह से आप अगर इसको कनेक्ट करते हो तो आपको ये नया खरीदने का कोई ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से हमें पॉजिटिव वायर को भी कनेक्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हो ये हमारा नेगेटिव और पॉजिटिव वायर्स कनेक्ट हो चुका है। और इसी तरह से आप अगर ये वायर को कनेक्ट करते हो सोल्डिंग आयरन की मदद से तो आपको ये चार्जर सॉकेट को चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखा आपने ये नया जैसा बन गया है। आप इसको अभी ई रिक्शा में कनेक्ट कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो ज़रूर लाइक कमेंट शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्कार।